और अब लगभग 5 मिनट में तैयार है एक ऐसा चिकन जिसका नाम तो आंध्रा चिल्ली चिकन है, क्योंकि आंध्रा में नहीं बनता। आंध्रा स्टाइल चिल्ली चिकन जो कि बेंगलोर की बहुत ही मशहूर डिश है, का आंध्रा से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आंध्रा में लोग बहुत स्पाइसी खाना खाते हैं। उसकी वजह से इस चिकन का नाम आंध्रा चिल्ली चिकन रखा गया है। इसमें मैं धनिया काटा है, हरी मिर्च का फ्लेवर जितना होगा उतना बढ़िया है। 6-7 प्याज मैंने उनको चॉप किया है। एक्चुअली क्या है कि मिर्च का जो तीखापन है और प्याज का जो मीठा है, मिक्स करके एक अच्छा मिक्सचर, अच्छा पेस्ट बना देते हैं। अब मैं इसका पेस्ट बनाने जा रहा हूँ और ये बहुत ही तीखा पेस्ट बना है। इस प्याज के साथ मिक्स कर रहा हूँ। चिकन मैंने लिया है, ये स्किन के साथ है, क्योंकि इसका अपना जो फैट है उसकी जरूरत रहती है पकने में। नमक, हल्दी, ऑलिव ऑयल, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया है, उसे भी इसमें मिक्स कर दूंगा। मिक्सचर को एकदम बढ़िया से मिक्स करके एकदम मंदी आंच में मैंने हांडी रख दी है। अब मैं इस पर ढक्कन लगा दूंगा। हरी मिर्च और धनिया का जो मैंने मिक्सचर बनाया था वो मिक्स करने जा रहा हूँ। खाएंगे हम।